हेलो एवरीवन, वेलकम टू प्रगति बैच क्लास 7। सो आज हमारी 7th क्लास है। इससे पहले की सारी क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। दूसरी बात, राजस्थान हाई कोर्ट का जूनियर पे का रिजल्ट जो है वो आ चुका है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हो, वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। प्रगति बैच का जो पेड कोर्स है वो वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है, वहाँ से उसको ज्वाइन कर सकते हो। सो अभी शुरू करते हैं आज का मैटर। आज हम लीगल मैटर लिखने वाले हैं। गेट रेडी, 3, 2, 1, स्टार्ट। वी मस्ट एक्नॉलेज दैट दिस कोर्ट हैज वेरी ऑफन एंटरटेन्ड एप्लीकेशंस फॉर डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट अंडर सेक्शन 13B ऑफ द Hindu Marriage Act and passed a decree of divorce without relegating or asking the parties to move a joint motion before the trial court. Stop. In such cases, other pending proceedings between the parties, civil and criminal, are appropriately dealt with in terms of the settlement and are decreed, quashed or closed accordingly. Stop. This situation arises when proceedings are pending in this court against an interim or a final order passed in a judicial proceeding or on a transfer petition being filed before this court. Stop. The parties may mutually agree to dissolve the marriage often though mediation or on being prompted by this court. Stop. In matrimonial matters, settlement and not litigation is the preferable mode of dispute resolution. Para. Exercise of jurisdiction under Article 142 of the Constitution of India by this court in such cases is clearly permissible to do complete justice to a cause or matter. Stop. We should accept that this court can pass an order or decree which a family court, trial court or high court can pass. Stop. As per the said article, a decree passed or an order made by this court is executable throughout the territory of India. Stop. A question or issue of lack of subject matter jurisdiction does not arise. Stop. Settlements in matrimonial matters invariably and multiple legal proceedings including criminal proceedings in different courts and at diverse locations. Stop. Necessarily, in such cases, the parties have to move separate applications in multiple courts including the jurisdictional high court for appropriate relief and closure and disposal or dismissal of cases. Para. This puts a burden on the courts in the form of listing, paperwork, compliance with formalities, verification, etc. Stop. Parallelly, parties have to bear the cost, appear before several forums, and the final orders get delayed, causing anxiety and apprehension. Stop. In this sense, when this court exercises the power under Article 142 of the Constitution of India, it assists and aids the cause of justice. Para. However, there is a difference between existence of a power
एंड एग्जिस्टेंस ऑफ डेट पावर इन अ गिवन केस स्टॉप. एग्जिस्टेंस ऑफ पावर इज जनरली अ मैटर ऑफ लॉ वेयर एज एक्सरसाइज ऑफ पावर इज अ मिक्सड क्वेश्चन ऑफ लॉ एंड फैक्ट्स स्टॉप. इवन वेन द पावर टू पास अ डिक्री ऑफ डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट एग्जिस्ट्स एंड कैन बी एक्सरसाइज्ड बाय दिस कोर्ट व्हेन एंड इन विच ऑफ द केसेस द पावर शुड बी एक्सरसाइज्ड टू डू कंप्लीट जस्टिस इन अ कॉज और मैटर इज एन इशू दैट हैज टू बी डिटरमाइंड इंडिपेंडेंट ऑफ एग्जिस्टेंस ऑफ द पावर पैरा. दिस डिस्क्रिशन हैज टू बी एक्सरसाइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द फैक्चुअल मैट्रिक्स इन द पर्टिकुलर केस इवेलुएटेड ऑन ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया एंड फैक्टर्स विदाउट इग्नोरिंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्टैट्यूटरी प्रोविजन्स स्टॉप. द हिंदू मैरिज एक्ट एनविसेजेस अ टोटल वेटिंग पीरियड ऑफ 1.5 years फ्रॉम द डेट ऑफ सेपरेशन फॉर द ग्रांट ऑफ डिक्री ऑफ डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट स्टॉप. सो ये एक लीगल मैटर हमने लिखा है. इसके अंदर 495 वर्ड्स थे. स्टार्टिंग में मैंने स्पीड थोड़ी स्लो रखी थी, 75 के अराउंड थी. फिर बीच में मैंने इसको 90 के अराउंड लिखवाया और लास्ट में वापस से स्लो पर लिखवाया है. अब आप इसको अच्छे से ट्रांसक्राइब करिए, अपनी गलतियों को चेक करिए, उसके बाद कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपकी कितनी मिस्टेक्स आ रही हैं. इसके अलावा मैंने आपको अपना व्हाट्सअप नंबर भी दे रखा है, साथ ही में पर्सनली टेलीग्राम की जो आईडी है वो भी गिवन है और टेलीग्राम का चैनल भी गिवन है. टेलीग्राम के चैनल पर मैं आपको डेली 2-3 चीज़ें इंपॉर्टेंट शेयर करता रहता हूँ. अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको काफ़ी उससे हेल्प मिलेगी अपनी प्रिपरेशन के लिए. सो आज की क्लास यहीं पर एंड करते हैं. कोई भी डाउट है या क्वेरी है तो उसको पूछ सकते हैं कमेंट करके या फिर पर्सनली टेलीग्राम पर मैसेज करके. तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन एंड गुड बाय.